नमस्कार, आप देख रहे हैं ऑनलाइन संबलपुर न्यूज। आइए नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। संबलपुर में कफ सिरप माफिया का पर्दाफाश। संबलपुर के पुलिस 2400 बोतल कोरेक्स बरामद किया। कोरेक्स तस्करी में 12 गिरफ्तार पर मास्टरमाइंड अब भी फरार। पुलिस जांच जारी। संबलपुर में जीएसटी जागरूकता रथ शुरू। वाणिज्य कर विभाग द्वारा संबलपुर में जीएसटी जागरूकता रथ शुरू हुआ है। व्यापारियों को सही समय पर रिटर्न दाखिल करने और नए टैक्स नियमों के बारे में किया गया जागरूक। रेड़ाखोल में लगातार चोरी का कांड। संबलपुर के रेड़ाखोल में एक ही महीने में 2 बार ग्रोसरी दुकान में चोरी। सीसीटीवी में कैद चोरों की करतूत, लेकिन अभी तक कोई सुराग नहीं। दिव्यांगों को आत्मनिर्भर बनाने की बड़ी पहल। संबलपुर में मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी 16 दिसंबर को 30 जिलों के 500 दिव्यांगों को ई-रिक्शा देंगे। एमसीएल द्वारा 7 करोड़ 50 लाख रुपए के अनुदान से यह योजना लागू की जा रही है। साइबर ठगी में वृद्ध का लाखों में नुकसान। संबलपुर में 80 वर्षीय बुजुर्ग को फोन पर दुर्घटना और इलाज के नाम पर 1,90,000 रुपए की ठगी। बुजुर्ग ने महिला को कई बैंक खातों में पैसे ट्रांसफर किए। पीड़ित ने थाने में दर्ज कराया मामला। पुलिस जांच जारी। कराटे प्रतियोगिता में संबलपुर ने जीते 9 पदक। संबलपुर के 21 कराटे खिलाड़ियों ने भुवनेश्वर में आयोजित 36वीं राज्य स्तरीय कराटे प्रतियोगिता में शानदार प्रदर्शन किया। खिलाड़ियों ने 9 पदक, 2 रजत और 7 कांस्य पदक जीते। संबलपुर में सड़क दुर्घटना का दर्दनाक मंजर। छत्तीसगढ़ से भुवनेश्वर जा रही एक पिकअप वाहन भवानीपाली के पास डिवाइडर से टकराकर पलट गई। ड्राइवर और सहायक बार-बार बचे। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच शुरू की। ओडिशा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय में बड़ा बदलाव। जुलाई तक 50,000 छात्रों का लक्ष्य। जुलाई 2025 तक 20 नए पाठ्यक्रम। ऑनलाइन शिक्षा पर जोर। डिजिटल मार्केटिंग और साइबर सिक्योरिटी जैसे क्षेत्रों में नई पहल। वर्तमान में 2,959 छात्र नामांकित। बुर्ला प्लानिटेरियम में मंत्री ने देखी चिंताजनक स्थिति। प्रौद्योगिकी मंत्री कृष्णचंद्र पात्र ने प्लानिटेरियम का निरीक्षण किया। खराब रखरखाव और तकनीकी खामियों को देखकर तत्काल मरम्मत का आश्वासन दिया। KV1 स्कूल के पास बढ़ती यातायात समस्या। अभिभावक संघ ने जिलाधिकारी से मिलकर केंद्रीय विद्यालय के आसपास बढ़ते ट्रैफिक जाम और दुर्घटनाओं पर चिंता जताई। तत्काल समाधान की मांग की। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें। आशा है आपको ये न्यूज़ बुलेटिन पसंद आया होगा। ऐसे ही अपडेट और अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट ऑनलाइन संबलपुर.com पर विजिट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। धन्यवाद।